सर्दी खांसी के लिए आज ट्राई करते हैं वायरल जिंजर कफ ड्रॉप्स। इसके लिए मैंने 1 कप क्रश्ड जैगरी यानी कि गुड़ लिया है और अदरक का रस मैंने 1/4 कप निकाल के रखा हुआ था। अच्छे से मिक्स करके लो फ्लेम पर तब तक कुक करना है जब तक इसकी कंसिस्टेंसी पानी में डालने तक ऐसी ना हो जाए। इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए 1/4 चम्मच हल्दी और काली मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको एक ग्रीस्ड प्लेट आधा मिक्सचर मैंने सिलिकॉन के मोल्ड में जमा दिया। सच्ची बताऊं तो जो प्लेट में जमाया था उसको काटना नामुमकिन था और जब उसकी गोलियां बनाई तो वो बहुत ही मुश्किल बनी, तो सिलिकॉन के मोल्ड में से आसानी से निकल गया था। और इस रेसिपी को थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल के स्टोर कर लें और विक्स की जगह पे यूज़ करें।